मेरी प्यारी साथियों, सबको प्यार भरा नमस्कार स्वीकार हो। आज मैं हमारे परिवार में, ममता की माँ परिवार में बच्ची है प्यारी सी, जिसका नाम है जूही, जो कि छपरा की रहने वाली है। इनके अक्सर पहले भी हमारे पास कई आर्टिकल आए हैं, तो आज इन्होंने अपनी बड़ी प्यारी सी छोटी सी कविता हमारे पास भेजी है, जो कि जीवन के यथार्थ का पूर्ण चित्रण करती है। कहती है, झूठ भी बोलना पड़ता है, झूठ भी बोलना पड़ता है, सच भी छुपाना पड़ता है, झूठ भी बोलना पड़ता है, सच भी छुपाना पड़ता है, जिंदगी जीने के लिए हर रास्ता अपनाना पड़ता है। कितनी बढ़िया बात है, सही बात है कि झूठ भी बोलना पड़ता है, सच भी छुपाना पड़ता है, जिंदगी जीने के लिए हर रास्ता अपनाना पड़ता है। शरीफ लोगों को जीने कहाँ देते हैं, शरीफ लोगों को जीने कहाँ देते हैं, देते हैं कभी कभी बुरा भी बन जाना पड़ता है। ये जिंदगी है साहब, ये जिंदगी है साहब, यहाँ दर्द छुपा कर भी मुस्कुराना पड़ता है। ये जिंदगी है साहब, दर्द छुपा कर भी मुस्कुराना पड़ता है। बड़ी अच्छी बात है, हर एक व्यक्ति के जीवन में सुख दुख तो आते जाते रहते हैं, और कभी कभी दूसरों की भलाई के लिए, अपने जीवन में शांति बनाए रखने के लिए, घर में कलेश ना हो उसके लिए भी हमें क्या पड़ता है, अक्सर सच छुपाना पड़ता है, झूठ भी बोलना पड़ता है। अब मान लो घर की बहू बाजार चली गई या पिक्चर देखने चली गई, किसी काम चली गई, ससुराल नाराज होने लगी, घर में खाना नहीं बना हुआ है, बहू इधर घूम रही है, तो जो बुद्धिमान सास होती है या घर की जो मुखिया होती है क्या कहती है, अरे कुछ काम से गई भी आ रही होगी, सच को बड़ी खूबसूरती के साथ छुपा ले आती है, झूठ बोल देती है, बच्चे की ड्राइंग कॉपी लाने गई, इसके टीचर ने नोट लिख दिया था, आ रही होगी, क्यों नाराज होती है, तो क्या थोड़ा सा झूठ बोल करके घर में होने वाले कलेश को उसने बचा लिया, घर में शांति बना ली। तो सही बात है, झूठ भी बोलना पड़ता है और सच भी छुपाना पड़ता है, और ये इतने साल से सबके जीवन में होता है। तो जिंदगी जीने के लिए हर रास्ता अपनाना पड़ता है। अगर भाई झूठ बोलकर किसी के जीवन में सुख आ रहा हो, शांति बनी है, तो ऐसा झूठ बोलने में कोई अपराध नहीं है। तो जूही सिंह की ये छोटी सी प्यारी सी कविता आप लोग को कैसी लगी, आप लोग कमेंट बॉक्स में लिख के बताना। सबका दिन मंगलमय हो, सबका जीवन खुशियों से भरपूर रहे, इन्हीं दुआओं के साथ मैं अपनी वाणी को विराम देती हूँ। सबको बाय बाय।